नमस्कार, आप देख रहे हैं खबर समय। कैमरा पर्सन शुभम अग्रवाल के साथ मैं मनु कृष्णा इस वक्त ठीक डीसीपी ट्रैफिक दफ्तर के सामने खड़ी हूँ। अभी कुछ ही देर पहले हमने आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस की तस्वीर दिखाई थी। हम आपको बता दें कि जिन्होंने भी अपने बाइक में मॉडिफाइड साइलेंसर लगाया हुआ है उनके लिए अब उचित व्यवस्था की गई है। एक व्हाट्सएप नंबर जारी किया गया है। हम आपको बता दें कि क्या है वो व्हाट्सएप नंबर और ये कैसे काम करेगा, साथ ही आप इस व्हाट्सएप नंबर से क्या हेल्प ले सकते हैं, ये तमाम चीज़ें हम आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि वो व्हाट्सएप नंबर क्या है जिसे ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने जारी किया है। हम आपको साथ में यह भी बता दें ये व्हाट्सएप नंबर एक्टिव हो चुका है। 9091929499। कैप्शन में भी ये हमने नंबर दिया है। इसके अतिरिक्त मैं दोबारा ये नंबर बता दूं 9091929499। ये नंबर व्हाट्सएप नंबर जारी किया गया है ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से। बताया जा रहा है कि ये उन मंचलों के लिए लगाया गया है, नंबर जारी किया गया है जो अपने बाइक में मॉडिफाइड साइलेंसर लगाते हैं और लोगों का उस तेज शोर से जीना हराम करते हैं। ये कैसे काम करेगा हम आपको लगे हाथ वह भी बता दें। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया है, डीसीपी ट्रैफिक अभिषेक गुप्ता ने बताया कि इस नंबर पे आप शिकायत दर्ज कर सकते हैं उन मॉडिफाइड बाइक चलाने वालों को, मॉडिफाइड साइलेंसर बाइक चलाने वालों के जिनसे आप परेशान हैं। और ये कैसे आपको करना है हम आपको यह भी बता दें। इसमें आप बाइक की तस्वीर ले सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं, यानी कि कोई सबूत चाहिए। नाम गुप्त रखा जाएगा, बताने वाले का नाम पता ये तमाम दोनों ही चीज़ गुप्त रखी जाएंगी, लेकिन आप इस पे कॉल नहीं कर पाएंगे। हम आपको दोबारा बता दें कि एक व्हाट्सएप नंबर जारी किया गया है ट्रैफिक विभाग की तरफ से, जिसमें हम आपको बता दें ये नंबर दोबारा हमने वैसे तो इसे कैप्शन में भी दिया है जिसे आप लिख लें, क्योंकि शहर में बहुत सारे लोग हैं जो तेज़ आवाज़ से परेशान है। लगातार ये शोर उन्हें काफ़ी परेशान करती है। ख़ास तौर पे रात की अगर हम बात करें, जब शहर सो जाता है तो ये तेज़ आवाज़ आपको परेशान करती है, आपको जगा देती है नींद से। हालांकि स्पेशल ड्राइव भी किया जा रहा है, जगह जगह पकड़ भी हो रही है, उनकी धरपकड़ भी जारी है। 10,500 हज़ार के चालान भी कट रहे हैं। अब एक और कारगर कदम उठाया गया है। 9091929499 ये व्हाट्सएप नंबर है। इस व्हाट्सएप नंबर पे आप उन बाइक चालकों की वीडियो आप कह सकते हैं या फिर आप उनकी तस्वीर कह सकते हैं जिन्होंने अपने बाइक में मॉडिफाइड साइलेंसर लगाया हुआ है और जिससे आप परेशान हो रहे हैं। तो लगातार जहां एक तरफ चालान काटा जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ ये व्हाट्सएप नंबर जारी किया गया है और भविष्य में बहुत सारे कारगर कदम उठाने फिलहाल बाकी हैं। लेकिन वर्तमान में ये जो नंबर हम आपको बता रहे हैं ये ट्रैफिक विभाग से जारी किया गया है। ये सिर्फ व्हाट्सएप नंबर है, याद रखिए। इस नंबर पे आप किसी भी तरह से कॉल नहीं कर पाएंगे। आपकी जो भी शिकायत है वो इस नंबर पे आप दे सकते हैं। साथ ही लोगों की चिंता होगी कि कहीं उनका परिचय बाहर ना आ जाए, तो हम आपको यह भी क्लियर कर दें कि आपके परिचय को पूरी तरह से गुप्त रखा जाएगा। तो अब देखते हैं कि पुलिस ने जब ये नया और ठोस कदम उठाया है तो इसका क्या रिजल्ट होता है और कितने लोग संभलते हैं। लेटेस्ट अपडेट के लिए लगातार हमारे साथ बने रहे। फिलहाल मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।